हेलो डियर स्टूडेंट्स। हमने पिछली वीडियोस में देखा मैथ्स एज अ साइंस ऑफ रीजनिंग। हम नेचर ऑफ मैथमेटिक्स के बारे में पढ़ रहे थे। अब हम जो सेकंड चीज डिस्कस करेंगे वो है मैथ्स एज अ सिंबॉलिक साइंस। मैथ्स क्या है? एक सिंबॉलिक साइंस है। ठीक है। मैथ्स की अपनी एक ओन लैंग्वेज है, साइंस है, सिंबल्स है, टर्म्स है और ऑपरेशंस है। अब अपने राइट पे देख सकते हैं हमारे पास प्लस माइनस मल्टीप्लाई। इंस्टेड ऑफ राइटिंग प्लस माइनस हम क्या ये सिंबल्स यूज करते हैं मैथ्स में। तो इससे हम ये कह सकते हैं कि मैथ्स की खुद की एक लैंग्वेज है, उसके खुद के साइंस है, खुद के सिंबल्स है, टर्म्स है और ऑपरेशंस है। जैसे कि ए प्लस बी, ठीक है। ये ऑपरेशन के पार्ट में आ गया, ए मल्टीप्लाई बाय बी। तो मैथ्स का ये खुद का एक सिंबॉलिक इज अ सिंबॉलिक साइंस। अब लिंडसे की डेफिनेशन पढ़ते हैं। मैथ्स इज द लैंग्वेज ऑफ फिजिकल साइंस। उसने बोला मैथ्स फिजिकल साइंस की एक लैंग्वेज है। एंड सर्टेनली नो मोर मार्वलस लैंग्वेज वाज एवर डिस्कवर्ड बाय द माइंड ऑफ मैन। Mathematical language and symbols cut short the lengthy statements and help expressions of ideas or things into exact form। ठीक है। उसने बोला कि मैथमेटिकल लैंग्वेज है वो सिंबल्स है, वो कट शॉर्ट करते हैं लेंथी स्टेटमेंट्स को, और जो आप भी आपके एक्सप्रेशंस या आइडियाज आप देना चाहते हैं उन्हें एग्जैक्ट फॉर्म में बताता है। हम इसे एक एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। हमारे पास एग्जांपल है पाइथागोरस थ्योरम। वो स्टेट करती है that sum of squares of two right sides of a right triangle is equal to the square of the hypotenuse. So instead of writing this whole line, अगर हम एक right angle triangle draw करके तीनों साइड्स को नाम देके अगर हम लिखते a square plus b square is equal to c square, तो ये क्या हो गया? इट कट शॉर्ट, मैथमेटिक्स की लैंग्वेज ने कट शॉर्ट किया एक लेंथी स्टेटमेंट को और उसे एक एग्जैक्ट फॉर्म में शो किया। तो इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि मैथ्स क्या है? इज अ सिंबॉलिक साइंस। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास आता है प्योर मैथ्स। नेचर ऑफ मैथमेटिक्स में हम अब पढ़ेंगे प्योर एंड अप्लाइड मैथ्स। प्योर मैथ्स इट इज द स्टडी ऑफ बेसिक कॉन्सेप्ट्स एंड स्ट्रक्चर्स फॉर अ पर्पस ऑफ डीपर अंडरस्टैंडिंग। प्योर मैथ्स बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ डील करता है, ठीक है, स्ट्रक्चर्स के साथ डील करता है। प्योर मैथमेटिक्स डील्स विद द बेसिक इंफॉर्मेशन और फैक्ट्स ऑफ मैथमेटिक्स। जब भी आप कुछ एक्सियम्स पोस्टुलेट्स पढ़ते हैं, दैट कम्स अंडर द प्योर मैथमेटिक्स पार्ट। और जब भी आप कोई डेरिवेशंस करते हैं, ठीक है, कोई भी डेरिवेशंस सॉल्व की, दैट आर रिलेटेड टू द प्योर मैथ्स। Pure maths, it is the study of mathematical concepts independently of any application। जब भी आप एप्लीकेशन पार्ट नहीं डील करते, ठीक है, सिर्फ स्टडी करते हैं कॉन्सेप्ट्स की, दैट comes under the pure maths। इसे हम नेक्स्ट देखते हैं। इन मैथमेटिक्स और लॉजिक एन एक्सियम इज एन अनप्रूवेबल रूल और फर्स्ट प्रिंसिपल। एक्सियम क्या है? एक अनप्रूवेबल रूल है जो खुद में ही सेल्फ एविडेंट है। दैट मीन्स इसका ये मतलब है कि उसे एक्सियम्स को कोई भी प्रूफ्स की जरूरत नहीं होती। अब पोस्टुलेट, पोस्टुलेट क्या है? एक अजम्पशन है, दैट इज अ प्रोपोजिशन और स्टेटमेंट दैट इज अज्यूम्ड टू बी ट्रू विदाउट एनी प्रूफ। ऐसी चीज जिसे कोई भी प्रूफ नहीं चाहिए, ठीक है, दैट कम्स अंडर योर प्योर मैथमेटिक्स पार्ट। अब हम अगर ये देखें एक एग्जांपल इनकी एक्सियम्स पोस्टुलेट्स की, तो हमारे पास ये है कि अगर x, y और z तीन नंबर हैं दैट बिलोंग्स टू द सेट ऑफ रियल नंबर्स, तो अगर x जो है दैट इज लेस देन y एंड y इज लेस देन व्हाट, z, देन x इज लेस देन z। ओके, एंड दिस इज सेल्फ एविडेंट। ये आपको ऐसे ही पता चल रहा है एंड यू डोंट नीड एनी प्रूफ। ओके, सिमिलरली अगर एक्स वाई रियल नंबर्स के रेंज को बिलोंग करते हैं, डोमेन को, देन एक्स प्लस वाई और वाई प्लस एक्स आपस में एक दूसरे के क्या होंगे? बराबर। इन जिन चीजों को प्रूफ्स की रिलेट दैट डू नॉट रिक्वायर एनी प्रूफ्स, दे आर सेल्फ एविडेंट, वो चीजें सब किसके अंडर आती हैं? आपके प्योर मैथ्स के अंडर। अब हमारे पास आ गया अप्लाइड मैथ्स। अप्लाइड मैथ्स क्या इज कंसिडर्ड एज दोज पार्ट्स ऑफ मैथमेटिकल थिंकिंग दैट हैव अ सर्टेन और डायरेक्ट प्रैक्टिकल एप्लीकेशन। जब भी हम
प्रैक्टिकल उसका यूज, उसकी एप्लीकेशन के बारे में, मैथमेटिक्स की एप्लीकेशंस के बारे में बात करते हैं, दैट कम्स अंडर योर अप्लाइड मैथ्स। जैसे कि प्रिंसिपल ऑफ अप्लाइड मैथ्स हैव बीन यूज्ड टू इन्वेस्टिगेट फिनोमेना सच एज साउंड, लाइट, मैकेनिक्स, एस्ट्रोनॉमी, नेविगेशन। जब हमने मैथ्स के जो प्रिंसिपल्स हैं उन्हें यूज किया अदर फील्ड्स में इन्वेस्टिगेट करने के लिए, वो चीज क्या आ गई, अप्लाइड पार्ट हो गया, कि वो कहाँ, मैथ्स को कहाँ आपने यूज किया। इन क्लास मच ऑफ द मैथमेटिक्स वी टीच इज अप्लाइड मैथ्स। जब भी आप स्कूल में पढ़ाने जाएंगे, ठीक है, मोस्टली जो भी आप मैथ्स टीच करेंगे वो किसके अंडर आएगा, अप्लाइड मैथ्स पार्ट के अंडर। और जब आप बीएससी वगैरह या एमएससी में मैथ्स पढ़ते हैं, दैट मैथ्स इज मोस्टली प्योर फॉर्म ऑफ मैथमेटिक्स। ओके, now example, children study the concept of addition which is explored while buying food items. अगर बच्चा एक ग्रोसरी शॉप में जाकर क्या कर रहा है, कितना मेरा टोटल बना, ये सब्जी ली, ये सब्जी ली, ये ब्रेड ली, अब वो सब कुछ टोटल करके देख रहा है। और ये कॉन्सेप्ट क्या है, एडिशन। कॉन्सेप्ट ऑफ एडिशन प्योर मैथ्स में से आया जब उसे अपनी रियल लाइफ में अपनी ग्रोसरी शॉपिंग के लिए यूज किया कि कितना उसका टोटल हुआ। वो क्या हो गया, अप्लाइड पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स। अप्लाइड मैथ्स इज द एप्लीकेशन ऑफ मैथमेटिकल मेथड्स बाय डिफरेंट फील्ड्स सच एज फिजिक्स। जब भी आप मैथ्स को फिजिक्स, इंजीनियरिंग, मेडिसिन, बायोलॉजी, फाइनेंस, बिजनेस, कॉमर्स में यूज करते हैं, वो क्या आ गया आपका, अप्लाइड पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स। जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस हम पढ़ाते हैं, सिंपल इंटरेस्ट जब हम पढ़ाते हैं, दैट कम्स अंडर द एप्लीकेशन पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स। एंड अब लास्ट नेचर ऑफ मैथमेटिक्स में आता है एक्सियोमेटिक नेचर। जो मैथ्स की नेचर है दैट इज एक्सियोमेटिक। अब द आइडिया ऑफ एक्सियोमेटिक स्ट्रक्चर इन मैथ कंसर्न्स द वेरी फाउंडेशन ऑफ मैथमेटिकल रीजनिंग। जो एक्सियोमेटिक स्ट्रक्चर है मैथ्स का, वो बेसिक फाउंडेशन है मैथ्स में जो भी आप रीजनिंग करते हैं। द ओरिजिन ऑफ एक्सियोमेटिक कैन बी ट्रेस टू यूक्लिड्स एलिमेंट्स। जो यूक्लिड्स ने एलिमेंट्स दिए थे, ओके, वो उसका ओरिजिन है एक्सियोमेटिक नेचर का। द एसेंशियल कंपोनेंट्स क्या है, एक एक्सियोमेटिक सिस्टम के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं जिसे हम डिस्कस करते हैं, दैट इज अनडिफाइंड टर्म्स। ये वो टर्म्स हैं जिन्हें डिफाइन नहीं किया जा सकता। These are derived in some way from the experience and depend on the intuition or imagination. कुछ ऐसी टर्म्स हैं जिन्हें आप डिफाइन नहीं कर सकते, जैसे मैथ्स में आपके पास, आप लाइन को डिफाइन नहीं कर सकते, आप पॉइंट को डिफाइन नहीं कर सकते। These are given by Euclids. ओके, तो आप इसको एज इट इज क्या करते हैं, उसको ले लेते हैं कि ये टर्म, लाइन ये है, पॉइंट ये है, इनकी कोई डेफिनेशन नहीं है आपके पास। देन यू हैव एक्सियम्स और पोस्टुलेट्स। ये क्या है, ये असर्शन है जिन्हें कि डिराइव किया गया है अनडिफाइंड टर्म्स से। कुछ आपके एक्सियम्स आते हैं मैथ्स में, कुछ पोस्टुलेट्स आते हैं, ये किससे बने हुए हैं, अनडिफाइंड टर्म्स से। मींस अगर आपके पास अनडिफाइंड टर्म्स नहीं है तो आपके एक्सियम्स और पोस्टुलेट्स नहीं है। तो इनकी अनडिफाइंड टर्म्स की मदद से ही यू हैव एक्सियम्स एंड पोस्टुलेट्स। जैसे कि आपके पास एग्जांपल्स है कि ऑल राइट एंगल्स आर इक्वल, सब राइट एंगल बराबर होंगे। एनी स्ट्रेट लाइन सेगमेंट कैन बी एक्सटेंडेड फ्रॉम इनडेफिनेटली इन स्ट्रेट लाइन। एक स्ट्रेट लाइन है तो आप उसको इनडेफिनेटली क्या कर सकते हो, एक्सटेंड कर सकते हो उसी डायरेक्शन में। और थर्ड आपके पास आते हैं प्रपोजिशंस। प्रपोजिशंस क्या है, दीज आर डिराइव्ड फ्रॉम एक्सियम्स बाय लॉजिकल रीजनिंग। ये डिराइव किए गए इन एक्सियम से लॉजिकल रीजनिंग के थ्रू, मींस इन्हें भी कोई प्रूफ की जरूरत नहीं है। सो ये है एक्सियोमेटिक नेचर ऑफ मैथ।